I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Kevin and you are watching KS Vlogs. तो आप लोगों ने थंबनेल देख ही लिया होगा कि ये वीडियो किस पे है। तो ये वीडियो बहुत एनर्जेटिक और धमाकेदार रहने वाली है। सो नो डाउट ये वीडियो बहुत ही एनर्जेटिक होने वाली है। और सुपर बाइक की बात करें, सुपर बाइक है भाई के पास, तो सुपर बाइक की बात करें और यामाहा उसमें ना है तो अनफेयर होगा। सो कहाँ पर है भाई? सो ये रही YZF R1। सो लेट्स रोल द वीडियो। Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids. So this is Yamaha YZF R1 2008 मॉडल। सो ये 2008 का मॉडल है और इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें ये तो 998 सीसी का इंजन है इसके अंदर एंड 156 bhp पावर है इसके अंदर एट 10,161 RPM। सो अराउंड 11,000 RPM की रेंज है इसके अंदर। My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. इट इज़ अ सुपर बाइक, इट इज़ अ ट्रैक मशीन। सो बेसिकली अभी के R1 की बात करें 2018 की, तो अभी जो R1 है 2018 के वो स्ट्रीट लीगल नहीं है। एट दैट टाइम ये स्ट्रीट लीगल थे, अभी स्ट्रीट लीगल नहीं है बिकॉज बहुत पावरफुल है। अभी इससे 2018 मॉडल बहुत पावरफुल है और बहुत सारे मोड्स के साथ आता है और फुल्ली इक्विप्ड होता है। और ये फुल्ली इक्विप्ड नहीं है बिकॉज उस टाइम पे इतने इलेक्ट्रॉनिक नहीं आए थे इन बाइक्स। तो बात करें 1998 से जब यामाहा YZF R1 शुरू हुआ था और अभी ये 2008 का मॉडल है। सो द मेन थिंग इज़ 2006, 2007 एंड 2008 का जो मॉडल है वो कंटिन्यू रहा था। और मेन डिफरेंस एक ही है 2008 वाले मॉडल में कि 2008 में एयर इंटेक जो है वो पोर्ट बहुत बड़ा कर दिया था और इसके पोर्ट ज़्यादा बड़ा करने के बाद एरोडायनामिक्स है वो बहुत इम्प्रूव हो गई थी। सो अभी के R1 2018 का R1 देखे तो बहुत चेंज किया है बिकॉज एरोडायनामिक्स बहुत अच्छे कर दिए हैं 2018 के मॉडल के अंदर। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. तो ये R1 में मॉडिफिकेशन क्या किया है? दो मॉडिफिकेशन है मेजरली। एक क्रैश गार्ड्स लगाया है दोनों साइड। Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. सो दूसरा बड़ा चेंज इसके अंदर, इस बाइक के अंदर योशीमुरा के एग्जॉस्ट है और योशीमुरा के एग्जॉस्ट वन ऑफ द बेस्ट एग्जॉस्ट इन द वर्ल्ड। तो एक बहुत बड़ी अच्छी बात है यामाहा R1 की कि इट हैज़ अ ड्यूअल एग्जॉस्ट।
तो आप देख सकते हैं कि ड्यूअल एग्जॉस्ट है इसके पीछे। Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinny. तो अब करें प्राइसिंग की बात। तो ये 2008 का मॉडल है, अप्रॉक्स 13 लाख में ऑन रोड प्राइस थी इसकी। और ये बाइक 2008 में ही लिया था और ये 2008 का ही मॉडल है। और एग्जॉस्ट जो योशीमुरा का है वो अबाउ 1 लाख थे, एग्जैक्ट प्राइस नहीं पता पर अबाउ 1 लाख थे। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स हैव अ फन। वेट, सेफ्टी फर्स्ट। So the sitting position is very aggressive. मैंने सोचा नहीं था कि इतनी ज़्यादा सिटिंग पोजीशन एग्रेसिव होगी। इट इज़ सुपर एग्रेसिव। आज तक मैंने इतना एग्रेसिव बाइक कभी नहीं चलाया है। सो इट इज़ सुपर एग्रेसिव। आपको व्यूइंग एंगल भी थोड़ा डिफरेंट लग रहा होगा रादर देन दिस। पावरफुल है। अभी पूरा उसका पावर अभी यूज भी नहीं कर सकता, इतना सारा पावर है इसके अंदर। तो योशीमुरा का एग्जॉस्ट बहुत सूदिंग है और सुपर एग्रेसिव है। जो सीटिंग पोजीशन होगी वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है और ब्रेकिंग करे तो बहुत अच्छी है और स्लिप एंड असिस्ट क्लच बहुत अच्छी तरह वर्क करा है अभी। सो द किचन द 46 वैलेंटिनो रोसी द डॉक्टर उनका है। तो लेट्स डू इट। सुपर बहुत I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. अभी तक का जो मेरा एक्सपीरियंस रहा इस बाइक पे वो बहुत अच्छा रहा। मैंने सोचा नहीं था कि इतनी ज़्यादा मज़ा आएगी। मुझे लगा कि ये थोड़ा टिपिकल थोड़ा हार्ड बाइक होगा बिकॉज ये ट्रैक मशीन है, सिंपल मशीन नहीं है, रेगुलर बाइक नहीं है। सो मुझे लगा था कि ज़्यादा टफ होगा पर ये ज़्यादा टफ नहीं है। ये बाइक इट्स सिंपल। बहुत अच्छी फील है। बहुत अच्छी एक बात लगी इस बाइक की कि ये बाइक का जो पावर डिलीवरी है वो बहुत प्रिसाइज है। जो राइड बाय वायर तब से देते थे और यामाहा की चिपसेट है टेक्नोलॉजिकली, तो वो बहुत अच्छी वर्क करती है। और इतनी बाइक 2008 की है तो भी
जो पावर है और जो ब्रेकिंग है वो ऐसी की ऐसी ही है। पावर, परफॉर्मेंस, लुक, प्रेजेंस टोटली वर्थ। और गेड़ी वेड़ी मारने के लिए तो ये बाइक बनी है, ट्रैक के अलावा उसी का काम है इसके अंदर। और वो मेरे दोस्त मेरी मदद कर रहे हैं फॉर सिनेमेटिक शॉट जो आपने देखे होंगे। सो That's like a beast, man. अभी 88 डिग्री सेल्सियस होगा, सो हीट तो हो रही है बाइक। और पब्लिक रिएक्शन भी मिल रहा है हमको, बाय बाय। वही तो है इस बाइक की गेड़ी शेडी और पब्लिक रिएक्शन। 1000 सीसी बाइक है भाई, मस्ती थोड़ी ना। तो ये एक्सपीरियंस वर्थ है, टाइम वर्थ है और पैसा भी वसूल है। मुझे इसके कंपेटिटिव में जो भी बाइक है कावासाकी निंजा 1000 एंड कावासाकी ZX10R, वो इसकी बहुत अच्छी कंपेटिटर है। इवन डुकाटीज है, वो भी इसकी राइवल्स है। सो देर आर मैनी मोर बाइक फॉर कंपेटिटिंग, बट 2015 से ये बाइक बहुत कम सोल्ड हुई है। ये जो ट्रैक करता है वही परचेज कर रहे हैं, बिकॉज अभी की जो प्राइस है इस बाइक की वो 24 लाख ऑन रोड है। सो 24 लाख इज वे मोर। और अभी ZX10R लोगे तो आपको 18 लाख में ऑन रोड आ जाएगी, अप्रॉक्स 18 लाख। सो इट इज़ वे वर्थ बाइक। और दूसरी चीज़ की बात करें तो अभी हम सिग्नल पे खड़े हैं। ये पकवान वाला सिग्नल है, यहाँ पर मोस्ट प्रॉब्ली ऐसी भीड़ रहती ही है। और अभी देख सके हो तो 108 डिग्री होगा, इट्स हीटिंग। अभी हीट बाइक फील हो रही है ज़्यादा, बिकॉज अभी हम स्टैंडिंग पोजीशन में। सो अभी थोड़ी बाइक हीट फील हो रही है, होगी, बिकॉज इट इज़ 998 cc सुपर बाइक। तो ये अभी मुझे कावासाकी ZX10R भी चलानी बाकी है, वो भी चलाऊंगा, तभी कंपैरिजन वीडियो करूंगा कि ZX10R कैसी है और Yamaha YZF R1 कैसी है। बिकॉज 2015 के बाद मैंने कहा कि बहुत रेयर बाइक हो गई है ये YZF, तो ये बहुत रेयर बाइक हो गई है R1। सो आई होप सो कि ये ऐसी ही रहे बाइक। और यामाहा का ट्रेड पॉइंट है, ये सिग्नेचर मार्क है, ये यामाहा YZF R1। एंड फ्यूल इंडिकेटर ऑन हो गया है इसका, तो आई थिंक ये बहुत पेट्रोल पीती है। ये अप्रोक्स 5 की एवरेज देती है, 5 या 7 की एवरेज देती है। ये थोड़ी पुरानी है इसलिए ज़्यादा पेट्रोल खाती है, और कह सकते हो कि ज़्यादा पेट्रोल पीती है। और देखूंगा पब्लिक रिएक्शन कि पब्लिक रिएक्शन कैसा है क्योंकि लोग सुपर बाइक देख के पागल हो जाते हैं और पीछे मुड़ के भी देखते हैं।
सो देखते हैं कि पब्लिक रिएक्शन कैसी है बस इसकी, बिकॉज सुपर सूरिंग साउंड है इसकी और फन लविंग बाइक है, तो ऑब्वियसली आई कैचिंग है वो तो होगी। अभी थोड़ा सा मस्ती कर लेते हैं और देख लेते हैं कि पब्लिक रिएक्शन उनको कैसी मिल रही है चलाने के बाद। सो पब्लिक रिएक्शन भी देख ले रेव करके थोड़ा। पब्लिक रिएक्शन मिला ना भाई। तो पब्लिक रिएक्शन बस मानो तो सॉलिड है भाई। बहुत मजा आ रहा है पब्लिक को देख के, पब्लिक रिएक्शन बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आपको? आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। कोई भी सवाल या सूझा हो तो प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो, और ये R1 कैसी लगी आपको वो भी कमेंट कर दीजिए। ऐसे वीडियो और चाहते हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, तो पता चल जाएगा कि मैं ऐसे और वीडियोस बनाऊंगा। और कमेंट भी कर दीजिए, और R1 के बारे में कुछ भी पूछना हो तो भी कमेंट कर दीजिए, आई विल रिप्लाई दैट। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट। और अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए, और वीडियो शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए। एज ऑलवेज लिव लाइफ किंग साइज। साइनिंग ऑफ केविन शाह।